Hello all my dear students, a precious good morning to all of you. Welcome in today's class. This is Ajay Prakash from Subrat Singh Children Academy, welcoming you to all. And as you know, at present your chapter number 3, Human Reproduction, is running, and in previous videos we have discussed about the graphical representation of the menstrual cycle. So in today's class we are going to discuss about the new topic, that is fertilization as well as implantation. From this topic in your competition, certain questions were asked in previous years, but I don't think in the board examination there was much more important question from here. But you have to read the topic carefully and watch the video till the end, and after watching the video you are going to do all the question whatever they will frame at certain level or not. Okay, so I am starting with your new topic, that is what, fertilization and implantation, that is already written on your green board. And as you know, what is fertilization and what is implantation? First of all, we will take the definition of these two and then we will proceed further. So the point number one, fertilization. Aap bachpan se padhte aa rahe ho, fertilization is the process of fusion of male and female gamete. It means that the process of fusion of sperm with an ovum is known as fertilization. What is the site of fertilization? Site of fertilization is fallopian tube. And fallopian tube mein kahan? Aap sabhi ko malum hai, ampulla region mein kya hota hai? Fertilization hota hai fallopian tube ke. Theek hai, ab hum baat karenge implantation ki. So what is implantation? Implantation means that attachment of blastocyst to the endometrial lining of the uterus. ओके, सो अगर जो ब्लास्टोसिस्ट है, ब्लास्टोसिस्ट कैसे बना है? जायगोट के क्लीवेज से बना है. जायगोट के क्लीवेज के बाद जो ब्लास्टोसिस्ट बना था वो जाके एंडोमेट्रियल लाइनिंग से अगर अटैच हो रहा है तो दैट प्रोसेस इज नोन एज इम्प्लांटेशन. सो फर्स्ट ऑफ ऑल वी आर स्टार्टिंग विद द टॉपिक नंबर वन, दैट इज फर्टिलाइजेशन. एंड यू ऑल अवेयर अबाउट द फर्टिलाइजेशन, दैट फर्टिलाइजेशन इज फ्यूजन ऑफ मेल एंड female gamete, male and female gamete. It means that fusion of sperm with an ovum. Yes, dear students, you are now going to watch the beautiful animation of fertilization. Yes, dear students, you can see here beautiful animation of the process of fertilization, where male deposited millions of the sperms into the female's reproductive tract, and out of those millions of the sperm, most of them got expelled out through vagina, and those remains, they are just passing through the acidic environment of female reproductive tract, and in that acidic environment of female reproductive tract, most of them got died. Here you can see the process of copulation, and by the process of copulation sperms are now released and they will start their journey towards their destination, that is fertilization site. And here you can see millions of their sperms, those are approaching towards the ampulla, and due to acidic environment most of them got died, and then they will reach to the fallopian tube. And after reaching the fallopian tube, as you know, there are ciliated epithelial cells, and due to those cilia most of the sperms got trapped. अभी आप देख सकते हैं millions की संख्या में आगे की तरफ बढ़ रहे हैं. जैसे जैसे ये आगे की तरफ बढ़ते हुए पहुँचेंगे fallopian tube के पास, वहाँ पे cilia ज़्यादातर sperms को trap कर लेगी. अब उसमें से जो बचेंगे वो आगे की तरफ ampulla वाले region में जाएंगे. अब ampulla वाले region में जब वो पहुँचेंगे बेटा, तो उस समय जब तक वो ampulla region में पहुँचते हैं, जो sperms की संख्या है 250 के आसपास बचती है. यहाँ से आप देख सकते हैं जर्नी स्पर्म्स की, यूट्रस से वो होते हुए कहाँ पहुँचे, फेलोपियन ट्यूब में पहुँचे. और फिर आप यहाँ से देख पाएंगे फेलोपियन ट्यूब में पहुँचने के बाद ये सीलिया देख सकते हैं इसको ट्रैप कर रही है, ज़्यादातर स्पर्म इसमें ट्रैप हो जाते हैं. अब ये जब रीच कर गए एम्पुला वाले रीजन में, एम्पुला वाले रीजन में पहुँचने के बाद ये ओवम के कॉन्टैक्ट में आएंगे. अब यहाँ से आप देखेंगे थोड़ी देर बाद कि ये ओवम के कॉन्टैक्ट में आने वाले हैं. ये स्पर्म यहाँ से दौड़ता हुआ आगे बढ़ रहा है, कैल्शियम आयन का इन्फ्लक्स हुआ है जिससे इनका मूवमेंट तेज हो गया है. कैल्शियम आयन जो कि फीमेल रिप्रोडक्टिव ट्रैक्ट में था, उसका इन्फ्लक्स हुआ और ये तेज़ी से आगे की तरफ मूव कर रहे हैं. अब ये पहुँच गए ओवम के पास, यहाँ से आप देख सकते हैं, और ये कॉन्टैक्ट में आएंगे सबसे बाहर वाली लेयर कोरोना रेडिएटर. यहाँ से आप देखें, जैसे ही कोरोना रेडिएटर के संपर्क में आएंगे, तुरंत जो एक्रोसोम है
वो डाइजेस्टिव एंजाइम रिलीज करेगा जो इस कोरोना रेडिएटा वाले लेयर को डाइजेस्ट कर लेगा, जिसमें मैंने आपको बताया था हाई एलुरोडिनेज था जो कि हाई एलुरोनिक एसिड को डाइजेस्ट करता था। इसके साथ साथ कोरोना पेनिट्रेटिंग एंजाइम है, आगे मैं आपको डिटेल में बताऊंगा। स्पर्म पहले लेयर को पार करता हुआ सीधा जाके पहुंचा जोना पेलुसिडा के पास, जिसके पास ZP3 रिसेप्टर हैं यानी स्पर्म रिसेप्टर है। उससे जब ये कॉन्टैक्ट में आया वो इसको आगे ले चल के पहुँची विट्रलाइन मेम्ब्रेन के पास, और वहाँ पर जाके ये फिर फर्टिलाइजेशन कोन के थ्रू फर्टिलाइजेशन करने में सफल हो गए। डिटेल प्रोसेस आगे कंटिन्यू करेंगे इस एनिमेशन के बाद। ओके, व्हाट इज द साइट ऑफ फर्टिलाइजेशन? साइट ऑफ फर्टिलाइजेशन एम्पुला ऑफ फैलोपियन ट्यूब। व्हाट इज द प्रोसेस ऑफ फर्टिलाइजेशन? प्रोसेस कैसे होगा या प्रोसीजर ये कैसे होगा पूरा का पूरा? फर्स्ट ऑफ ऑल हम आपको स्टेप बाय स्टेप बताएंगे, उसके बाद हम डिटेल में स्टडी करेंगे। मेल डिपॉजिटेड द स्पर्म और वी कैन राइट सीमेन इन टू वजाइना एंड नाउ स्पर्म दोज वर मोटाइल gain functional maturity by influx of calcium ion and removal of cholesterol membrane surrounding the acrosome and sperm start movement and reaches to ampulla through cervix and uterus। ओके, हमने इस पॉइंट में लिखा क्या? फर्स्ट ऑफ ऑल देर विल बी द प्रोसेस ऑफ इंसेमिनेशन एंड बाय द प्रोसेस ऑफ इंसेमिनेशन मेल विल डिपॉजिट द सीमेन इन टू द फीमेल्स रिप्रोडक्टिव ट्रैक्ट एंड एज यू नो at the time of deposition the male gamete that was sperm is motile but it do not has the capacity to fuse the ovum, so how it will gain the capacity of the fusion with the ovum? By the process of capacitation is a process by means of which sperm gain functional maturity and they are now capable of fusing the ovum. And how they gain functional maturity? By the influx of the calcium ion as well as certain other prostaglandins and other factors also help in the capacitation process, but main is here that influx of the calcium ion, and due to the influx of the calcium ion now sperms are able to move from the female reproductive tract through cervix into the uterus and now finally to the ampulla. यानी deposition के बाद female reproductive tract के capacitation का process हुआ, capacitation process के बाद sperm को functional maturity मिली, वो cervix से होते हुए uterus से होते हुए कहाँ पहुँच जाएंगे? fallopian tube, और fallopian tube में कहाँ? ampulla वाले region में, और वो wait करेंगे किसका? ovum का। okay, and now ovary also release ovum that reach to ampulla by the ciliary movement of fimbri and fallopian tube. And when ovum and sperm will reach to
ampulla will lead to ampulla, the process of fertilization will taken place. The process of fertilization will taken place. Okay, you have to remember this concept. ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है आपके लिए. When sperm and ovum will reach simultaneously to the ampulla region, only in that condition fertilization will takes place. अगर sperm पहले पहुँच गया, ovum बाद में पहुँचा, तो उस condition में fertilization possible नहीं है. ओवम और स्पर्म को एक साथ यानी साइमल्टेनियसली पहुंचना होता है, तभी प्रोसेस होता है फर्टिलाइजेशन का. दैट्स वाई कपुलेशन के बाद या इंसेमिनेशन के बाद इसकी कोई गारंटी नहीं है कि फर्टिलाइजेशन होगा. फर्टिलाइजेशन कोई ज़रूरी नहीं है कि हर कपुलेशन के बाद हो जाए या हर बार इंसेमिनेशन के बाद हो जाए. जब स्पर्म और ओवम की साइमल्टेनियसली एंट्री होगी कहाँ, एम्पुला वाले रीजन में फैलोपियन ट्यूब के, तभी फर्टिलाइजेशन होगा. दैट्स वाई वी कैन से दैट ऑल कपुलेशन डू नॉट लीड टू द फर्टिलाइजेशन, बिकॉज स्पर्म एंड ओवम हैव टू रीच द एम्पुला रीजन साइमल्टेनियसली. इतनी चीज़ें आपको ध्यान में आई होंगी. अब आपको मालूम है कि जो स्पर्म मूवमेंट करता हुआ सर्विक्स और यूट्रस से पहुंचा था कहाँ, एम्पुला में, वो वहाँ पे 24 घंटे के लिए रहता है. यानी स्पर्म जो है 24 आवर्स के आसपास क्या कर सकता है, एम्पुला रीजन में रह सकता है. वहीं अगर हम बात करें जो ओवम है, ये बेटा 72 आवर्स के आसपास इसके पास फर्टिलाइजेशन करने की कैपेसिटी होती है. तो स्पर्म के पास 24 आवर्स कैपेसिटी है फर्टिलाइजेशन करने की, यानी 24 घंटे के बाद ये फर्टिलाइजेशन करने में सक्षम नहीं होगा. और वहीं जो ओवम है वो 72 आवर्स के आसपास इसकी जो होती है फर्टिलाइजेशन करने की कैपेसिटी होती है. अब अगर मेल और फीमेल गैमिट साइमल्टेनियसली पहुंच गया कहाँ, फैलोपियन ट्यूब में, तो जो प्रोसेस है किसका, फर्टिलाइजेशन का हो जाएगा. तो तीसरा प्रोसेस, नाउ स्पर्म कम्स इन कॉन्टैक्ट विथ एन ओवम एंड हेड और एक्रोसोम ऑफ स्पर्म, एक्रोसोम ऑफ स्पर्म स्टार्ट रिलीजिंग. अब ध्यान ये दीजिए, आपको मैंने बताया था कि जो एग या ओवम है उसके पास तीन लेयर्स थी, कोरोना रेडिएटा थी, इसके साथ साथ जोना पेलोसिडा थी, और विटेलाइन मेम्ब्रेन जिसको आप प्लाज्मा मेम्ब्रेन भी कहते हो वो थी. तो अब जो एक्रोसोम था यानी जो हेड पोर्शन था किसका, स्पर्म का, उसके पास जो एक्रोसोमल रीजन था, चूँकि कोलेस्ट्रॉल जो कवर कर रहा था उसको, तो उसके अंदर एसिड भरा हुआ था, तो बेटा अगर हम उसको प्रोटेक्ट नहीं करेंगे तो बाहर वो आ जाएगा. तो लीकेज को प्रिवेंट करने के लिए कोलेस्ट्रॉल यानी फैट की मेम्ब्रेन थी वहाँ पे, तो वो मेम्ब्रेन ऑलरेडी डिपॉजिट हो चुकी है, उसको नष्ट किया जा चुका है. अब एक्रोसोम फटाफट सर्टेन एसिड और एंजाइम्स को निकालना शुरू करेगा जो कि ओवम के लेयर को डाइजेस्ट करना शुरू करेंगे, और फिर स्पर्म के न्यूक्लियस को और एग के न्यूक्लियस को फ्यूज कराने का एक पाथवे प्रोवाइड करेंगे. तो जो आपका एक्रोसोम है ये क्या क्या रिलीज करेगा, इट स्टार्ट रिलीजिंग द फर्स्ट हाई एलुरिनिडेज. ये क्या करता है, डाइजेस्ट हाई एलुरोनिक एसिड. यानी हमने जो बताया आपकी जो कोरोना रेडिएटा बाहर की मेम्ब्रेन थी ये इंटैक्ट थी एक दूसरे से, उसका रीज़न क्या था, हाई एलुरोनिक एसिड. इस हाई एलुरोनिक एसिड की वजह से जो कोरोना रेडिएटा थी ये इंटैक्ट थी, मतलब सीमेंटेड थी. तो ये क्या करेगा, हाई एलुरिनिडेज जाके हाई एलुरोनिक एसिड को डाइजेस्ट कर देगा. तो जिसकी वजह से वो एक दूसरे से सटी हुई थी, जब वही चला गया तो वो बिखर जाएंगी, और जब बिखर जाएंगे तो बेटा स्पर्म के लिए एक पाथवे हो जाएगा आगे जाने के लिए. ठीक, तो सबसे पहले स्टेप में हाई एलुरोनिडेज ने डाइजेस्ट कर लिया हाई एलुरोनिक एसिड को, एंड अल्टीमेटली प्रोवाइड द पाथवे फॉर स्पर्म टू एंटर इन द ओवम.
ओके अब इसको हम इरेज करते हैं, फिर आपको अगले प्रोसेस के बारे में बताते हैं। ओके तो पहले स्टेप में जैसा कि मैंने बताया कि एक्रोसोम में क्या रिलीज़ किया था, एक्रोसोम ने रिलीज़ किया था बेटा हाई एलिरोनो निडेस, हाई एलिरोडेनेस। इसने क्या किया था, डाइजेस्ट कर लिया था किसको, हाई एलुरोनिक एसिड को। अब हाई एलुरोनिक एसिड क्या हो गया, डाइजेस्ट हो गया। इसके साथ साथ एक्रोसोम ने एक दूसरा काम किया, CPE कोरोना पेनिट्रेटिंग एंजाइम को रिलीज करेगा, और ये दोनों मिलके क्या कर देते हैं, डाइजेस्ट कोरोना रेडिएटर। पहला काम खत्म हो गया, बाहर के लेयर खत्म। उसके साथ साथ बेटा जो भी लेयर थी ग्रैनुलोसा सेल्स की, फॉलिकुलर सेल्स की या कोरोना रेडिएटर की, सब खत्म हो गई। तीसरे स्टेप में क्या होगा बेटा, एक्रोसोम रिलीज करेगा जोना लाइसेंस। ये जो जोना लाइसेंस होती हैं इन्हीं को हम बोलते हैं एक्रोसिन। क्या बोलते हैं बेटा, एक्रोसिन। ये क्या करेंगे, पेनिट्रेट द जोना पेलुसिडा। ध्यान दीजिएगा कि यहाँ पे लेयर डाइजेस्ट हुई है, यहाँ पे लेयर डाइजेस्ट नहीं होती, उसको पेनिट्रेट करके एक रास्ता बना दिया जाता है। अब अगर मान के चलते हैं जो पहले लेयर थी वो डाइजेस्ट हो गई, दूसरे लेयर में क्या हो गया, स्पेस क्रिएट हो गया। अब स्पर्म सीधा जाके किससे, विटेलाइन मेम्ब्रेन से कॉन्टेक्ट कर सकता है। यहाँ पर एक नोट लगाना ज़रूरी है, जोना पेलुसिडा हैज स्पर्म रिसेप्टर। जोना पेलुसिडा के पास बेटा स्पर्म रिसेप्टर होता है, जिसको हम कहते हैं ZP3 रिसेप्टर। ये स्पर्म को रिसीव करने में काम करता है। अब क्या होगा, नाउ फाइनली स्पर्म रीचेज टू विटेलाइन मेम्ब्रेन एंड फर्टिलाइजिंग as well as anti-fertilizing reaction will take in place. Anti-fertilization reaction will take in place. अब आप सोच रहे होंगे कि फर्टिलाइजिंग और anti-fertilizing आया कहाँ से, ध्यान यहाँ से दीजिए, जो कि फर्टिलाइजिंग प्रोटीन ये रिलीज़ किया गया किसके द्वारा, ओवम के द्वारा, और एंटी फर्टिलाइजिंग किसके द्वारा रिलीज़ किया गया, स्पर्म के द्वारा रिलीज़ किया गया। बेटा ध्यान दीजिए, अगर एक दूसरे के नज़दीक जाना है तो कुछ अट्रैक्शन होना चाहिए, तो वो अट्रैक्शन कौन कराता है, ये स्पेशल प्रोटीन कराते हैं। एंटी फर्टिलाइजिंग प्रोटीन स्पर्म के पास, ओवम के पास कौन सी, फर्टिलाइजिंग। अब एंटी फर्टिलाइजिंग और फर्टिलाइजिंग एक दूसरे के क्या होंगे, कॉन्टैक्ट में आएंगे, और फिर जो विटेलाइन मेम्ब्रेन है वो एक स्पेशल कोन बनाएगी, जिसको हम कहते हैं फर्टिलाइजेशन कोन। ठीक है, तो यहाँ पे देखिए, नाउ फाइनली स्पर्म रीचेज टू द विटेलाइन मेम्ब्रेन एंड फर्टिलाइजिंग एज वेल एज एंटी फर्टिलाइजिंग रिएक्शन विल टेक इन प्लेस फर्टिलाइजिंग और फर्टिलाइजेशन कोन। क्या बना लेते हैं, फर्टिलाइजेशन कोन, ये आपके लिए इम्पॉर्टेंट है। ठीक है, अब फर्टिलाइजिंग कौन रिलीज किया गया था, यहाँ से देखिए, ओवम के द्वारा। एंटी फर्टिलाइजिंग कौन रिलीज किया था, स्पर्म ने। फर्टिलाइजिंग कोन वहाँ रिलीज हुआ, उसी को कहते हैं, और रिसेप्शन कोन थ्रू विच स्पर्म अलोंग विथ head, neck, and middle piece enters in the cytoplasm of ovum. Along with its nucleus, मतलब अपना nucleus लेके जाएगा, and hence finally
pronuclei of sperm and ovum fuses by the process of एम्फीमिक्सिस, यानी हम क्या बोलते हैं उसको, एम्फीमिक्सिस या सिनगैमी, फॉर्मिंग सिनकैरियन या हम लिख सकते हैं जाइगोट। यानी जाइगोट इतना आसानी से नहीं बना है, जाइगोट को बनाने में बड़े ही पापड़ बेलने पड़े। पूरा प्रोसेस जो आपके बोर्ड पे लिखा है हम आपको शॉर्टकट में बताते हैं। स्टेप नंबर वन, डिपोजिशन ऑफ मेल गैमेट इनटू फीमेल्स रिप्रोडक्टिव ट्रैक्ट। नाउ दिस मेल गैमेट विल गेन फंक्शनल मैच्योरिटी बाय द कैपेसिटेशन। नाउ इट विल रीच टू द एम्पुला, साइमल्टेनियसली ओवम विल ऑल्सो रीच देयर, एंड व्हेन देयर विल बी कॉन्टेक्ट ऑफ द स्पर्म विद द ओवम, एक्रोसोम ऑफ द स्पर्म विल स्टार्ट रिलीजिंग फर्स्ट हाई एल्यूरोनोडिनेज। उसके बाद ये क्या करेगा, हाई एल्यूरोनिक एसिड को डाइजेस्ट कर लेगा, एज वेल एज इट विल ऑल्सो रिलीज CPE, कोरोना पेनिट्रेटिंग एंजाइम, एंड अलॉन्ग विथ हाई एल्यूरोनिडेज एंड कोरोना पेनिट्रेटिंग एंजाइम द विल डाइजेस्ट द लेयर नंबर वन, दैट इज कोरोना रेडिएटा। एंड नाउ द नेक्स्ट, दैट इज वॉट जोनालाइसिन और एक्रोसिन विल बी रिलीज, दैट विल पेनिट्रेट द जोना पैलिसिडा। यानी पहली लेयर डाइजेस्ट हुई, दूसरी पेनिट्रेट हुई, एंड फाइनली नाउ स्पर्म रीचेस टू द विटेलाइन मेम्ब्रेन, एंड नाउ ओवम, यानी जो विटेलाइन मेम्ब्रेन थी किसकी, ओवम की, वो फर्टिलाइजिन, स्पर्म के पास क्या है, एंटी फर्टिलाइजिन, रिएक्शन हुआ और रिएक्शन की वजह से रिसेप्शन कोन या फर्टिलाइजेशन कोन बना, और उसी रिसेप्शन कोन और फर्टिलाइजेशन कोन के थ्रू स्पर्म की एंट्री हो गई कहाँ, साइटोप्लाज्म में। और जब स्पर्म की एंट्री हो गई साइटोप्लाज्म में तो ये अपना हेड, नेक और मिडिल पीस लेके गया, टेल बाहर ही रह गई। तो जब हेड, नेक और मिडिल पीस गया तो हेड के पास न्यूक्लियस था, तो जो स्पर्म का न्यूक्लियस था और ओवम का न्यूक्लियस था वो फ्यूज हो गए। फ्यूज होने को हमने कहा सिनगैमी या एम्फीमिक्सिस, क्योंकि यहाँ पे पैरेंटल और मैटरनल जो मटेरियल है वो फ्यूज हो रहे हैं, जाइगोट उन्होंने बना लिया। अब ये क्वेश्चन यहाँ से पूछा गया है, जो कि बोर्ड में कई बार पूछा गया है, हाउ पॉलीस्पर्मी गॉट प्रिवेंटेड। एक स्पर्म की एंट्री ही क्यों होती है एक बार में, बाकी स्पर्म क्यों नहीं पहुँच पाते हैं, ठीक है। तो इसका आंसर हम आपको देंगे, ये सारे पॉइंट्स जो आपके बोर्ड पर लिखे हुए हैं उम्मीद है आपको समझ में आए होंगे, ठीक है। यहाँ से देखिए, फाइनली हमने आपको बताया था कि जैसे ही कॉन्टेक्ट में आएगा स्पर्म ओवम के, ये हाई एल्यूरोनिडेज रिलीज करेगा, CPE रिलीज करेगा, जोनालाइसिन रिलीज करेगा, जो कि दोनों लेयर्स को डाइजेस्ट करा देंगी। अब एक लेयर उसके पास बची हुई है, विटेलाइन मेम्ब्रेन। वो विटेलाइन मेम्ब्रेन क्या करती है, फर्टिलाइजिन, और स्पर्म के पास एंटी फर्टिलाइजिन होता है, दोनों रिएक्शन करके फर्टिलाइजेशन कोन या रिसेप्शन कोन बना लेते हैं, और उसी रिसेप्शन या फर्टिलाइजेशन कोन के थ्रू स्पर्म की एंट्री हो गई है साइटोप्लाज्म में। और चूंकि इसके पास न्यूक्लियस है तो इसका न्यूक्लियस और ओवम का न्यूक्लियस फ्यूज करेगा और जायगोट बना लेगा, यानी प्रोसेस जो था किसका, फर्टिलाइजेशन का, वो हो गया। अब अगला क्वेश्चन जो यहाँ से पूछा जाता है कि हाउ पॉलीस्पर्मी गॉट प्रिवेंटेड, तो मैं इसको इरेज करके आपको उसका आंसर बताता हूँ कि पॉलीस्पर्मी को कैसे रोका जाता है। उम्मीद है कि आपको जो प्रोसेस है फर्टिलाइजेशन का वो समझ में आ गया होगा। क्वेश्चन है हाउ पॉलीस्पर्मी का मतलब एक से ज्यादा स्पर्म कैसे नहीं इंटर कर पाता है, हाउ पॉलीस्पर्मी प्रिवेंटेड। तो बेटा इसके दो प्रोसेस होते हैं, एक स्लो ब्लॉक टू पॉलीस्पर्मी और एक होता है फास्ट ब्लॉक टू पॉलीस्पर्मी। तो फास्ट ब्लॉक टू पॉलीस्पर्मी सोडियम आयन कराता है और स्लो ब्लॉक टू पॉलीस्पर्मी कैल्शियम आयन कराता है, ये कंपटीशन में कई बार पूछा गया है। तो हम यहाँ से लिख देते हैं फास्ट ब्लॉक और स्लो ब्लॉक, तो स्लो ब्लॉक कौन कराएगा, कैल्शियम आयन, और फास्ट ब्लॉक कौन कराता है, सोडियम आयन, ठीक है। ये सोडियम आयन और कैल्शियम आयन, आपका जो कैल्शियम आयन है ये स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम रिलीज करता है, जबकि सोडियम आयन जो कि कॉर्टिकल रीजन है वहाँ पे ऑलरेडी प्रेजेंट होता है। तो ध्यान ये देना है कैसे ये प्रिवेंट किया गया, तो एज सून एज फ्यूजन ऑफ स्पर्म एंड ओवम प्रोन्यूक्लियाई टेकन प्लेस विटेलाइन मेम्ब्रेन गॉट कन्वर्टेड इंटू
fertilizing membrane and stop releasing fertilizing. यानी जैसे ही फर्टिलाइजेशन हो गया, तुरंत जो विटिलाइन मेम्ब्रेन थी उसका नेचर बदल गया और वो फर्टिलाइजिंग मेम्ब्रेन हो गई, और वो अब फर्टिलाइजिंग को रिलीज ही नहीं कर रही है। तो जब इधर से फर्टिलाइजिंग रिलीज नहीं होगा तो एंटी फर्टिलाइजिंग को कौन अट्रैक्ट करेगा? कोई नहीं। ये सीधी सी बात है, अपना काम जब निकल गया तो आदमी फिर दूसरे की सुनता नहीं है। तो वही कंडीशन यहाँ पे है, फर्टिलाइजेशन हो गया तो जो विटिलाइन मेम्ब्रेन पहले तरस रही थी कि स्पर्म आए, जैसे ही स्पर्म उसको मिला फर्टिलाइजेशन हो गया, उसका नेचर ही बदल गया। वो किसी और स्पर्म को पहचानने से इनकार कर रही है। क्यों पहचानने से इनकार कर रही है? कहती है भैया हमने तो फर्टिलाइजन रिलीज नहीं किया, तो आपका एंटी फर्टिलाइजिंग कैसे आएगा? कहने का मतलब जब अपोजिट चार्जर हैं ही नहीं तो कैसे एक दूसरे को अट्रैक्ट करेंगे। ठीक, तो ये एक मैकेनिज्म है कैसी ब्लॉकेज की, किसकी? पॉली स्पर्मी की। तो पॉली स्पर्मी क्यों ब्लॉक हुआ? क्योंकि जो विटिलाइन मेम्ब्रेन थी उसका नेचर चेंज हो गया और अब वो रिलीज नहीं कर रही है फर्टिलाइजिंग। तो जो फर्टिलाइजिंग नहीं है तो एंटी फर्टिलाइजिंग को अट्रैक्ट नहीं करेगी। एक ये मैकेनिज्म है। दूसरे मैकेनिज्म क्या होती है बेटा? व्हेन स्पर्म कम्स इन कॉन्टैक्ट विथ फर्टिलाइजिंग और रिसेप्शन कोन cause opening of sodium ion channels resulting in the depolarization of vitelline membrane or plasma membrane and It ultimately harden the zona pellucida। मैंने ध्यान दीजिए, दो चीज़ें हुई कि जैसे ही स्पर्म कॉन्टैक्ट में आया रिसेप्शन कोन के, जो कि प्लाज्मा मेम्ब्रेन के द्वारा बनाया गया था, उसी समय जो चैनल था सोडियम का वो खुल गया और उसकी वजह से बेटा जो मेम्ब्रेन थी वो क्या हो गई? डीपोलराइज होगी। पहले वो पोलराइज थी, पोलराइजेशन के बाद वो क्या हो गई? डीपोलराइज हो गई। और जैसे ही मेम्ब्रेन डीपोलराइज हुई उसका नेचर बदल गया, जैसा मैंने ऊपर बताया वही एक दूसरे कॉन्सेप्ट में लिखा हुआ है। तो जैसे ही मेम्ब्रेन का डीपोलराइजेशन हुआ वो अदर स्पर्म की एंट्री को क्या कर देगी? ब्लॉक कर देगी। इसको हम बोलते हैं बेटा फास्ट ब्लॉकेज। क्या बोलते हैं? फास्ट ब्लॉकेज। एक स्लो ब्लॉकेज भी होता है ड्यू टू कॉर्टिकल रिएक्शन, मतलब जो कॉर्टेक्स रीजन है वहाँ पे जो रिएक्शन होगा ड्यू टू कॉर्टिकल रिएक्शन। और ये कॉर्टिकल रिएक्शन होता है ड्यू टू इन्फ्लक्स ऑफ कैल्शियम आयन रिलीज्ड बाय स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम रिजल्ट्स हार्डनिंग ऑफ जोना पेलुशिडा ब्लॉकिंग द ZP3 रिसेप्टर ऑफ स्पर्म। यानी स्पर्म को रिसीव करने के लिए ZP3 रिसेप्टर था कहाँ? जोना पेलुशिडा पे। तो जब स्मूथ इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम ने क्या रिलीज कर दिया? कैल्शियम। तो उस कैल्शियम की वजह से जो ZP3 रिसेप्टर थे ये इनएक्टिवेट हो गए, और जैसे ही इनएक्टिवेट हुए पाथवे ब्लॉक हो गया किसका? स्पर्म के एंट्री का। इसको हम बोलते हैं बेटा स्लो ब्लॉकेज। लेकिन आपके सिलेबस में ना तो ये स्लो ब्लॉकेज है ना कि फास्ट ब्लॉकेज है, केवल आपको इतना जानना है एज सून एज फ्यूजन ऑफ स्पर्म एंड ओवम प्रोन्यूक्लियाई टेकन प्लेस विटिलाइन मेम्ब्रेन गॉट कन्वर्टेड इनटू फर्टिलाइजिंग मेम्ब्रेन एंड स्टॉप रिलीजिंग द फर्टिलाइजिंग। तो जैसे ही फर्टिलाइजेशन हो गया, मतलब कांटेक्ट हुआ प्रोन्यूक्लियाई का किसके? स्पर्म और ओवम के, तुरंत जो विटिलाइन मेम्ब्रेन का नेचर था वो बदल गया, और जब नेचर बदल गया तो किसी और स्पर्म की एंट्री को परमिट नहीं करेंगे। सो दिस वॉज ऑल अबाउट द फर्टिलाइजेशन प्रोसेस। उम्मीद है आपको समझ में आ गया होगा। एक लास्ट में क्वेश्चन है, व्हाट इज द इम्पॉर्टेंस ऑफ फर्टिलाइजेशन। तो इम्पॉर्टेंस में आपको मालूम है फॉर्मेशन ऑफ जाइगोट एंड
रीस्टोर्स द क्रोमोसोम नंबर, यानी जो क्रोमोसोम का नंबर था, क्योंकि 23 स्पर्म के पास था, 23 ओवम के पास था, दोनों ने मिलकर 46 बना लिया। जो हमको हमारे पास होते कितने, 46 ही होते हैं, हमको ज़रूरत कितने की थी, 46 की ही थी। दूसरा, एट दिस टाइम सेक्स डिटर्मिनेशन ऑल्सो टेकन प्लेस। कैसे होता है? आपको मालूम है कि फीमेल्स जो हैं, फीमेल्स के पास क्या है, एक्स और एक्स, मेल के पास क्या है बेटा, एक्स और वाई क्रोमोसोम है। तो अगर जो फीमेल का एक्स क्रोमोसोम है, इसका फ्यूजन हुआ है एक्स से, तो क्या बनेगी, फीमेल। फिर से अगर हम देखें, इस वाले एक्स का फ्यूजन इस वाले वाई से हुआ, तो क्या बनेगा, मेल। अब इस वाले एक्स का इस वाले एक्स से हुआ, तो फिर से क्या बनेगी, फीमेल्स। इस वाले एक्स का इस वाले वाई से हुआ, तो क्या बनेगी, फिर से क्या बनेगा बेटा, यहाँ से मेल। यानी फीमेल कितने, 1, 2, मेल कितने, 1, 2। यानी 50% चांस है कि क्या होगी, फीमेल, 50% चांस है कि क्या होगा, मेल। और डिटरमाइन कौन कर रहा है, वाई क्रोमोसोम किसके पास है, मेल के पास। तो होने वाले जो चाइल्ड है या होने वाला जो बच्चा है, वो मेल होगा या फीमेल, इसको डिटरमाइन करने का काम किसका होता है, मेल का होता है। फीमेल बिल्कुल भी रिस्पॉन्सिबल नहीं है। तो हमारी जो सोसाइटी में ये मिथ है कि अगर मेल नहीं हो रहा है, मेल चाइल्ड नहीं हो रहा, तो उसके लिए फीमेल रिस्पॉन्सिबल है, नहीं, उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी किसकी है, मेल की है। क्योंकि मेल के पास एक्स वाई हेटरोजाइगस कंडीशन है, और फीमेल्स के पास क्या है, होमोजाइगस कंडीशन है, एक्स एंड एक्स। तो अगर एक्स जो कि फीमेल का है, मेल के एक्स से फ्यूज किया, तो फीमेल चाइल्ड बनेगा। लेकिन वही एक्स जो कि क्या था, फीमेल का था, अगर मेल वाले वाई से किया, तो क्या बनेगा, मेल चाइल्ड बनेगा। तो 50-50 चांसेस होते हैं। तो दिस वाज ऑल अबाउट द फर्टिलाइजेशन प्रोसेस। इसके बाद हम देखेंगे क्लेवेज ऑफ जाइगोट, एंड आफ्टर दिस इन द नेक्स्ट वीडियो वी आर गोइंग टू डिस्कस अबाउट द क्लेवेज ऑफ द जाइगोट। इन क्लेवेज ऑफ द जाइगोट वी विल डिस्कस अबाउट द फॉर्मेशन ऑफ मोरूला एज वेल एज ब्लास्टुला। सो दैट इज ऑल अबाउट फॉर टुडे। थैंक यू वेरी मच फॉर वॉचिंग द कम्प्लीट वीडियो। And if you have any doubt or queries, you can leave in your comment section, or आप WhatsApp कर सकते हैं 9140558523। इसी पे आपको notes भी मिल जाएंगे same topic के, और अगर आपके कोई doubt queries हैं वो भी छोड़ सकते हैं। इसके अलावा आप comment section में भी छोड़ सकते हैं, जहाँ पे आपकी सारी queries को resolve किया जाएगा। So thanks very much once again, and don't forget to like the video, subscribe the channel and share with your friends. So have a nice day, keep smiling, and jai.